आज हम बात करेंगे कफ के बारे में। अगर आपको खांसी है और साथ में आपकी सांस घुट रही है तो 1 पॉइंट ट्रीटमेंट में इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। 1 पॉइंट ट्रीटमेंट में स्पास्मोडिक कफ विद डिस्पोनिया के लिए आपको बियोल मैग्नेट लेना है जिसके 2 साइड है, येलो और व्हाइट, और आपके हाथ के बैक साइड के GV10 पॉइंट पे मैग्नेट का येलो साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और व्हाइट साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए लॉग ऑन कीजिए www.lionsactiontv.com। हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।